हेलो एवरीवन और स्वागत है आप सभी का एक और नए अनबॉक्सिंग वीडियो में। और आज मैं आप लोग लेके आ गया हूँ एक और नया प्रोडक्ट जो कि है Realme की तरफ से लॉन्च ये छोटा सा एक पॉकेट ब्लूटूथ स्पीकर। और ये कुछ इस टाइप का पैकेजिंग है। तो चलिए अब जल्दी से हम लोग कर लेते हैं इसको ओपन और इसका जानते हैं इसका क्या रिव्यू है, इसका कैसा साउंड क्वालिटी है और इसका कैसा साउंड टेस्ट है। तो चलिए अब यही बात पे वीडियो को शुरू करते हैं। वेलकम बैक अगेन। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये है Realme का पॉकेट ब्लूटूथ स्पीकर का ये बॉक्स है। और यहाँ पे ये भी पूरा सील्ड पैक है, हमने उसको ओपन नहीं किया है। बट ओपन करने से पहले मुझे थोड़ा सा एक फीचर्स देख लेता है। तो इसमें जो है आपको ये 3 वॉट का डायनेमिक बेस बूस्ट ड्राइवर मिल जाता है। और इसमें स्टीरियो पेयरिंग का भी सपोर्ट है। तो अगर हम लोग रिकॉर्डिंग वाला जाएगा तो हम लोग उसका आपको दिखाएंगे कि TWS में कैसे वर्क करता है। और इसमें आपको IPX5 वाटर रेजिस्टेंट मिल जाता है, 6 आवर्स का कंटिन्यूस प्लेबैक मिल जाता है, जो कि ठीक है। देखते हैं अभी सर कैसा रहता है जब स्पीकर टेस्ट करेंगे। और इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा बेस भी मिल जाता है और पीछे में बाकी इसका कुछ बाकी डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। तो चलिए हम लोग इसको ओपन कर लेते हैं। ओके, तो ये है, इसको यहाँ से टेप हटा दिए। और ओपन करते साथ सबसे पहले आपको ये येलो कलर का एक टाइप ए टू टाइप सी केबल मिल जाता है। उसके बाद ये केबल था ज़्यादा बड़ा भी नहीं, छोटा सा ही केबल है, काफ़ी सही है। और उसके बाद एक दो बस खाली बॉक्स खाली। ये आपको यहाँ पे एक इसका यूज़र मैनुअल मिल जाता है, ये आप लोग कैसे कर सकते हैं। और साथ ही साथ आप इसको Realme लिंक के साथ पेयर करके और कस्टमाइज भी कर सकते हैं। तो अभी हम लोग करेंगे पेयर बाद, थोड़ा देर बाद इसको सेटअप कर लेंगे। और यहाँ पर हम लोग इसका थोड़ा सा बॉक्स ओपन कर देते हैं। ओके, तो ये रहा हम लोग का छोटा सा Realme का पॉकेट ब्लूटूथ स्पीकर। और ये तो आपको 2 कलर से मिल जाता है। एक ये आपका डेजर्ट ग्रे कलर है जो कि थोड़ा सा व्हाइटिश और हल्का ग्रेस कलर में है, और एक दूसरा जो आपका इस बॉक्स पे बना हुआ है ब्लैक कलर, जो कि पूरा ब्लैक रहता है। तो ये 2 कलर्स में जो है आपको मिलता है। यहाँ पर आपको यहाँ पर ऊपर में पूरा स्पीकर का एरिया दिया हुआ है। यहाँ पर साइड में आपको 2 बटन्स दिए हुए हैं, एक पावर ऑन ऑफ बटन और दूसरा जो है ये आपका एम, जो ये लिखा हुआ है आप लोग देख सकते हैं, जो एम लिखा हुआ छोटा सा यहाँ पर, वो है आपका ये मल्टी फंक्शन बटन, जिससे आप लोग प्ले पॉज फॉरवर्ड बैक फिर पेयरिंग मोड सब कर सकते हैं। ये इसका एक साइड में आपका ये माइक है और एक साइड में आपका पावर बटन है। तो ये तो आपको हो गया पावर बटन और ये हो गया आपका माइक। अभी आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर आपको ग्रीन कलर का एक ब्लिंकिंग लाइट दिख रहा है, जो कि आपको ये इंडिकेट करता है कि अभी रेडी टू पेयर है। और पीछे साइड में जो है इसका कुछ स्पेसिफिकेशंस दिए हुए हैं, हो सकता है आप लोग को नहीं दिख रहा हो क्योंकि इसमें व्हाइट पे थोड़ा सा तो काफ़ी लाइट है, तो ये इसका से आप लोग को नहीं दिख रहा होगा। तो ये है बस इसका ये आउट बॉक्स स्पीकर कुछ इसी टाइप का है। अब चलिए हम लोग करते हैं इसको कनेक्ट। ये ऐसे इसलिए आवाज़ कर रहा है क्योंकि अभी हम लोग का डिवाइस है, मोबाइल है, वो हम लेके नहीं आए हैं। ऑलराइट, तो अभी हम लोग अपना मोबाइल ले आए हैं और ये हम लोग का स्पीकर है, ब्लूटूथ स्पीकर। हम लोग इसको कनेक्ट करते हैं। तो कनेक्ट करने के लिए अगर आप लोग Realme ऐप से कनेक्ट कर रहे हैं, अगर आप लोग Realme डिवाइस है या आप लोग Realme लिंक ऐप यूज़ करके कनेक्ट कर रहे हैं, तो अगर आप लोग को यहाँ पर जो है आपको अगर आपका डिवाइस शो नहीं करेगा तो आपको इसको बस दो जो ये एम वाला बटन जो आप लोग देख रहे हैं, ये एम वाला बटन को आपको बस थोड़ा देर के लिए प्रेस करके रखना रहेगा। उससे आप लोग यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो हम लोग यहाँ पे ये Realme पॉकेट ब्लूटूथ स्पीकर है, इससे हम लोग कनेक्ट करेंगे। और यहाँ पर देखिए ये आ गया है, तो इससे हम लोग कर लेंगे पेयर। और ऐसे आप लोग जो है ज़रूरी नहीं है कि आप इससे ही करें, आप लोग डायरेक्टली ब्लूटूथ से भी कर सकते हैं। डायरेक्टली जैसे ब्लूटूथ से हम लोग सेटिंग्स में जाके, ब्लूटूथ में यहाँ पर सेटिंग्स में जाके जो है ये यहाँ पर कनेक्ट दिखा रहा है। और यहाँ पर लोग देख सकते हैं कि इसमें जो है आपको सिंगल कोडेक सपोर्ट है, AAC यानी AC कोडेक का सपोर्ट नहीं है, सिंगल कोडेक का सपोर्ट देता है। तो साउंड उतना भी कुछ खास आएगा नहीं जैसा कि अभी लग रहा है, बट अभी थोड़ा देर में इसका साउंड टेस्ट भी करेंगे। और ऐसे ऐसे आपको यहाँ पर इसमें Realme लिंक ऐप में कस्टमाइज़ करने के लिए आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं।
जैसे कि इसमें आपको बेस बूस्ट प्लस का इफेक्ट मिल जाता है, गेम मोड मिल जाता है, स्टीरियो मोड मिल जाता है, जो कि आपको TWS मोड से भी आपको दो स्पीकर से एक साथ कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे रियलमी का पॉकेट ब्लूटूथ स्पीकर, और कोई और स्पीकर चाहे तो आप उससे भी कनेक्ट कर सकते हैं। फिर एक इसमें आपको ऑटो पावर ऑफ का सेटिंग मिलता है कि आप लोग इसको कितना देर के लिए जो है करना चाहते हैं। आप इसको यहाँ पर टाइम भी इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं कि 5 मिनट 10 मिनट अगर प्ले नहीं हो कुछ भी, तो ये जो है आपका ये बंद कर देगा। तो हम लोग इसको अभी 30 मिनट्स में ही रखते हैं। तो अभी चलिए हम लोग करते हैं इसका साउंड टेस्ट, इसका साउंड कैसा आता है और कैसा नहीं आता है। ऑलराइट, तो अभी हम लोग ने अपना जो माइक है वो स्पीकर के पास रख दिया कि आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा क्लैरिटी मिले साउंड का। और अभी हम लोग फ़ोन से जो कनेक्टेड है, तो अभी सबसे पहले कुछ वीडियोस प्ले करके देखते हैं कि कैसा आता है। तो यूट्यूब खोलते हैं, ओके, और हम लोग अपने ही चैनल में वीडियोस प्ले कर लेते हैं। दोस्तों, आप में से किसी ने कमेंट किया था, बहुत इंटरेस्टिंग कमेंट, मुझे भी पता नहीं है मैं कर पाऊंगा या नहीं, कि बिना हाथ हिलाए मुझे वीडियोस करने हैं। मैंने आज तक कभी ऐसे नहीं किया है, कोशिश करने वाला हूँ आपको। तो अभी तो आपने इसका यूट्यूब सुना है कि कैसा है, तो इसका केवल ट्यून प्ले करने पर जो है इसका बेस काफ़ी अच्छा है, जो हम लोग अभी इसको जो है नॉर्मल सेटिंग्स में किया हुआ है। और अभी तो हम लोग इसका कुछ म्यूज़िक प्ले करते हैं, कोई सॉन्ग्स प्ले करते हैं, और बट हम लोग इसमें जो है या फिर सॉन्ग्स छोड़ते हैं, हम लोग इसका रियलमी लिंक ऐप पे चलते हैं, थोड़ा सा कस्टमाइज़ करके। कहाँ गया रियलमी लिंक ऐप, ये रहा। ये हम लोग डिवाइस, इसको हम लोग इस बेस बूस्ट प्लस कर लेते हैं, देखते हैं क्या होता है। कर पाऊंगा या नहीं, कि बिना हाथ हिलाए मुझे वीडियोस करने हैं। मैंने आज तक कभी ऐसे नहीं किया है, कोशिश करने वाला हूँ। आपको एक फैक्ट बताने वाला हूँ। हेलो सर, आई एम कॉलिंग फ्रॉम मिसिसिपी बैंक। या सर, डू यू वांट ऑलराइट, तो अभी आप लोग ने इसका साउंड सुना कि कैसा है। तो इसका जो कस्टमाइजेशन है उतना कुछ खास मुझे कुछ फर्क पता नहीं चला है। अभी से कुछ टेस्टिंग और ये सब करूँगा तब पता चलेगा कि इसका क्या है, कैसा है। और इसमें मुझे एक ड्रॉबैक ये लगा कि आप लोग इसमें वॉल्यूम स्पीकर के थ्रू ही वॉल्यूम अप या डाउन नहीं कर सकते हैं, जो कि कम से कम एक तो ये देना चाहिए था कि आप लोग स्पीकर के थ्रू ही वॉल्यूम अप या डाउन कर सके। और यहाँ पर साइड में एक चीज़ आप लोग स्टार्टिंग में बताना भूल गया था कि इसमें आपको साइड में ये टाइप सी चार्जिंग पोर्ट देता है, जो कि काफ़ी सही है। अब ये देखते हैं कि ये वाटर रेजिस्टेंट है, वाटर प्रूफ है कि कैसा है, दोनों में से क्या है, वाटर प्रूफ रहता है कि नहीं। इसका हम लोग पूरा वाटर टेस्ट करेंगे, वाटर ड्रॉप टेस्ट करेंगे। ऑल राइट, तो अगर अब मैं बात कर लूँ कि मुझे ये स्पीकर जो है ये कैसा लगा फर्स्ट इम्प्रेशंस में, तो इसके प्राइस के अकॉर्डिंग जो कि है 999, बट ये हमें थोड़ा सा कुछ कूपन से लगा के ऑलमोस्ट फ्री में मिल गया था। तो ये आपको जो है 999 का पड़ता है। और अगर आप लोग इसको सेल में लेंगे तो सेल में अभी ये सेल इसका चल रहा था, जो जिसमें इसका प्राइस 599 हुआ था, बट ऐसे इसका प्राइस है 999। तो 999 के हिसाब से ये स्पीकर है, ठीक है, आवाज़ भी सही आता है, छोटा सा है। अब ये देखना है कि इसी प्राइस रेंज में ये और भी बाकी स्पीकर्स के साथ ये कैसे कंपेयर करता है। और इसको आप जो है अमेज़ॉन पे, अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट और आप रियलमी के ऑफिशियल वेबसाइट पे बाई कर सकते हैं। लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तब तक के लिए अलविदा, और मैं अभी मिलूंगा, इसके बहुत सारे अभी टेस्ट और करने हैं। तब तक के लिए बाय बाय, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी और टाटा।